अगर आप नेचर लवर हो तो ये सुनना जरूरी है। कभी सोचा है कि जंगली जानवर के सामने होना कैसा होता है? जंगली जानवरों से मुलाकात थ्रिलिंग और डरावनी दोनों हो सकती है। जैसे चीता, ये बड़ी बिल्ली 70 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। पर याद रखना, ये सिर्फ तेज नहीं, शिकारी भी है। या फिर हाथी को लो, भले ही वो शांत लगे, पर गुस्से में हाथी बहुत खतरनाक हो सकता है। और फिर मगरमच्छ, जिसके काटने की ताकत हड्डियां तोड़ सकती है। ये सब हमें कुदरत की ताकत दिखाते हैं। तो अगली बार जब आप बाहर घूमने जाओ, दूर से देखो, उनको स्पेस दो और दूर से ही जंगल का मजा लो।